नौ लखेण फैल करे तेरे माथे आया टिक्का आख्या के काजल के आगे सारा सौदा फिक्का चांद का टुकड़ा बरन का मुखड़ा कसुती गाला पहला ली। देखिए इसका जो पहला क्वेश्चन है रेफ्रिशन वाले पेपर का, विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर इज नॉट करेक्टली मैच्ड। तो इसमें सारे के सारे ऊपर के तीनों हैं वो मैच कर रहे हैं। मैग्नीज चूँकि बांसवाड़ा में होता है, रामपुरा अगुचा इसका गलत है तो ये आ जाएगा इसमें। इसके बाद है सोम कागदार इरिगेशन प्रोजेक्ट लोकेटेड इन डिस्ट्रिक्ट। तो सोम कमला अम्बा तो डूंगरपुर में है और सोम कागदार उदयपुर में है। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बिछवाल बीकानेर में है। मोट है मेंटेन ऑपरेट एंड ट्रांसफर। एक राजस्थान का वह जिला जो राजस्थान में फेल्सपार का सर्वाधिक उत्पादक करता है तो इसमें अजमेर आएगा। और कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार झुंझुनू जिले की जलवायु किस कोटि में है तो BSHW। राजस्थान के कौन से जिले में वन रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक वन है तो उदयपुर। द एवरेज एनर्जी फ्लो फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर। तो गूगल पे सर्च करने से इस पे 10 आंसर दिखा रहा है तो इसमें 10 और 20 दोनों हो सकते हैं, मे बी। भीखाबाई शगवड़ा नहर राजस्थान के किस नदी से जल प्राप्त करती है तो माही। चंबल घाटी परियोजना विकसित है। एक है चंबल नदी इरिगेशन प्रोजेक्ट सिंचाई वाला, तो वो तो है MP और राजस्थान में। और ये है चंबल वैली प्रोजेक्ट है, तो चंबल वैली प्रोजेक्ट है MP राजस्थान और UP तीनों में है ये। इसके बाद है जोधपुर में राजाओं की छतरियाँ। जयपुर के राजाओं की छतरियाँ है गटेर। जोधपुर में ओसियाँ और मंडोर दोनों हैं, तो इसमें राइट आंसर में ओसियाँ भी आ सकता है और मंडोर भी आ सकता है, लेकिन A और B में से आएगा। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की, माणिक्यलाल वर्मा। रूपाजी और करपाजी शहीदों का संबंध किस आंदोलन से है तो बेंगू किसान आंदोलन से है। किस मारवाड़ नरेश ने मुगल सम्राट औरंगजेब के साथ सहयोग की नीति अपनाई तो इसमें आएगा जसवंत सिंह। राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी, शाहजहां ने। किशोर सागर तालाब कहाँ है, कोटा में है। जोधपुर राज्य के किलेदार को 1857 में अवा के क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया, तो मैकमेमन्स था, इसको क्रांतिकारियों ने इसका सर काट दिया था और फिर सर को भी तलवार पे लेके पूरा जुलूस निकाला था इसमें। निम्न में से कौन राजस्थान की महिला विख्यात समाजवादी। सिर्फ एक चीज़ से मुझे हिंट लगा कि समाजवादी नेता सिर्फ महारानी गायत्री देवी थी। पंचीड़ा नामक लोकगीत किसके द्वारा रचित है, आई नॉट कन्फर्म। एक जो वीडियो मैंने यूट्यूब पे देखा था उस पर बताया था माणिक्यलाल वर्मा। माणिक्यलाल वर्मा मुझे नहीं लगता कि किसी गीत को उन्होंने लिखा होगा, क्योंकि वो स्वतंत्रता सेनानी थे और मेवाड़ प्रजामंडल की रचना उन्होंने की थी, तो मे भी उनका राइट आंसर हो, लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है इसके बारे में। जाड़ू शाही सिक्के और मोहम्मद शाही सिक्के जयपुर के थे। गुमान शाही सिक्के कोटा के थे। ताल छापर अभयारण्य किस के लिए प्रसिद्ध है तो कृष्ण मार्ग सही है। राजस्थान में मध्य श्रेणी की गरदड़ा सिंचाई परियोजना बूंदी में है। राजस्थान के कितने जिलों को मरु जिला कहा जाता है। गूगल मैंने सर्च किया तो गूगल के अनुसार मेरा राइट आंसर आया 12, लेकिन मुझे इसके बारे में कंफर्म नहीं है। अगर आपको कंफर्म हो तो आप मुझे कमेंट करके विथ प्रूफ भेजें कि सर यहाँ लिखा हुआ है कि इसमें यह आएगा, मुझे भी कंफर्म हो जाए फिर। राजस्थान का कौन सा जिला हरियाणा राज्य की हिसार की सीमा को छूता है। अगर मैंने नेट से डिस्टेंस चेक की कि भाई हिसार जो है चूरू से कितना है, हनुमानगढ़ से कितना है, झुंझुनू से कितना है, तो डिस्टेंस में सबसे पास में जो आया पिलानी से, मैंने झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में पिलानी से सर्च किया तो वहाँ से सबसे पास में आया 85 किलोमीटर। इसके अलावा हनुमानगढ़ से, चूरू से, सीकर से, इनसे 85 से ज़्यादा आया, तो डिस्टेंस के हिसाब से झुंझुनू सही होगा। बाकी आपको अगर पता हो तो आप मुझे इसके बारे में बताएं। कोयला भंडार जो बीकानेर में नहीं है तो इसमें गुरहा। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रक्षा किसने की, झालाबिद्दा। देलवाड़ा के किस मंदिर में धातु निर्मित आदिनाथ की मूर्ति है जिसका वजन 108 मण है तो भामाशाह मंदिर, इसको पीतलहर मंदिर या पित्त मंदिर भी बोलते हैं, इसको भीमाशाह मंदिर है ये।
राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध एकलिंग जी का मंदिर है? तो उदयपुर। महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग कैसा होता है? में भी पीला। राजस्थान के किस भाग में हाड़ौती बोली बोली जाती है? तो दक्षिण पश्चिम, सॉरी दक्षिण पूर्व। तागड़ी शरीर में किस स्थान पर पहनी जाती है? कमर। केला देवी मंदिर कहाँ है? करौली। हरसत माता और चांद बावड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दौसा। जोधपुर जिले के बोरुंदा में रूपायन संस्थान का स्थापनकार कौन था? कमल कोठारी। राजस्थान का एकीकरण 1 नवंबर 1956 सही है। मारवाड़ के मालदेव का उत्तराधिकारी कौन था? कंफर्म नहीं है मुझे, लेकिन वीडियो के अनुसार मुझे पता चला कि चंद्रसेन था। ये तो आंसर के आने के बाद ही क्लियर होगा कि इसमें से कल्याणमल था कि राम सिंह था, उदय सिंह था कि चंद्रसेन था, लेकिन अभी अपन चंद्रसेन पे लेंगे। दूध बावड़ी ये नेट से सर्च किया है मैंने और ये माउंट आबू में है, श्योर है। गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन किसने किया? इसमें 2 आदमी थे, आरसी अग्रवाल और विनय कुमार। अगर अपन वीएन की तरफ जाए तो विनय कुमार, वी से विनय कुमार होता है, इसलिए विनय कुमार सही हो सकता है, लेकिन आई एम नॉट कन्फर्म। ये जो क्वेश्चन है इसमें उत्खनन सिर्फ अकेले आदमी की देखरेख में नहीं हुआ था, 2 आदमी थे, आरसी अग्रवाल और विनय कुमार, तो इसमें सिर्फ आरसी अग्रवाल दिया है, तो ये ऑब्जेक्शन के लायक क्वेश्चन है, इसमें बन सकता है ऑब्जेक्शन। अगला क्वेश्चन है द फोक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट तामक। तामक जो इंस्ट्रूमेंट है इसको दमामा भी बोलते हैं, जो कि कढ़ाई के आकार का नगाड़ा होता है, और ये ज़्यादातर जो युद्ध वगैरह होते हैं ना, या जो दुर्ग वगैरह होते हैं उनमें युद्ध के समय दुर्ग के गेट से बजाया जाता है युद्ध को स्टार्ट करने के लिए। तो जो मैंने वीडियो देखा यूट्यूब पे उसमें आंसर बताया था मेवात, और मुझे नहीं लगता कि मेवात में कोई इतने ज़्यादा दुर्ग है या फिर मेवात का संबंध किसी हिस्ट्रिकल लड़ाई से हो। ज़्यादातर हिस्ट्रिकल लड़ाई जो हुई है वो मेवाड़ में हुई हैं या फिर वागड़ इधर उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के इधर हुई है। तो इसके बारे में मुझे कंफर्म नहीं है, ज़्यादातर इसमें 90% चांस है कि मेवाड़ आएगा, क्योंकि वही है। द फेमस पेंटर साहिबाराम बिलोंग्स टू जयपुर है, इसमें कंफर्म हो गया है। NH3 पे कौन सा शहर है? धौलपुर। राजस्थान के किस जिले में कायलाना झील? जोधपुर में है। सावन भादो सिंचाई परियोजना कोटा में है। राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र अविकानगर टोंक। राजस्थान में सूखा संभावित कार्यक्रम, इसमें टोटली 11 जिलों में चल रहा है, लेकिन ऑप्शन में 11 तो है नहीं, इसलिए ऑब्जेक्शन इस पर भी बनता है। लेकिन अगर नियर बाई सोचे तो बी आंसर आ जाएगा, 11 का नियर बाई 12 होता है। मिट्टी के ऊपर सफ़ेद लवण बालू जम जाती है, उसको क्या कहते हैं? हमारे इधर तो राजस्थान में झुंझुनू में तो बजरी कहते हैं, जो ग्रेवल की तरह होती है एकदम, मतलब उसमें बजरी जैसी लगती है वो। बाकी आपके उधर क्या कहते हैं आई डोंट कन्फर्म। रेह भी बोलते होंगे, कलर भी बोलते होंगे। राजस्थान की किस झील में बारादरी है? अन्ना सागर, अर्णोराज वाली, अजमेर से। राजस्थान का कौन सा जिला जो कि अरावली का विस्तार नहीं है? जालोर। राजस्थान का जिला जो कि गुजरात के बनासकांठा की सीमा को स्पर्श करता है? जालोर। इसमें देखो विच ऑफ द फॉलोइंग रिवर इंक्लूडेड इन ड्रेनेज ऑफ राजस्थान? अंतःप्रवाही नदी। तो इसमें यहाँ पे दे रखा है, ऑप्शन सी को चेक करिए, कांटली, मसूरदी, साबी और बाणगंगा। कांटली, साबी तो है, मसूरदी और बाणगंगा इंटरप्रवाही नहीं है। इसके बाद ऊपर चलिए आप, कांटली, साबी, कोठारी। कोठारी भी अंतःप्रवाही नदी है, जो कि पिछले वाले जो एग्जाम हुई थी 23 तारीख को उसमें पूछा गया था। ये काटली, साबी और कोठारी, ये 3 नदियाँ इसमें हैं जो कि अंतःप्रवाही है। बाकी में देखो इसमें बी ऑप्शन में दिया कोठारी अकेली अंतःप्रवाही है, इसमें नीचे वाली में कोई अंतःप्रवाही नहीं है, तो इसमें ए ऑप्शन राइट होगा 150वें क्वेश्चन में। तो अब अपन बात करते हैं कि कुछ इसमें जैसे पश्चिमी राजस्थान, पूर्वी राजस्थान, मध्य पूर्वी, एक उसमें क्वेश्चन आया था कि कौन सी हाड़ौती जो बोली है वो कहाँ बोली जाती है? तो हाड़ौती बोली मध्य पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है स्पेशली। तो वैसे हाड़ौती अगर जो क्षेत्र की बात करें तो कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ होता है, लेकिन हाड़ौती जो है स्पेशली हाड़ौती बोली मध्य पूर्वी राजस्थान यानी इस वाले एरिया में बोली जाएगी, यहाँ पे इस वाले एरिया में बोली जाएगी। तो इसको ऑब्जेक्शन के लायक क्वेश्चन है ये, इसको ऑब्जेक्शन अपन कर सकते हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन था अपना अंतःप्रवाही नदियाँ। तो अंतःप्रवाही में देखो
काकणी, काटली, साबी, घग्गर, ठीक है, मैथा, बांडी, रूपनगढ़। अब उसमें काकणी, काटली, काकणी की जगह तो उसमें कोठारी दिया हुआ है, काटली और साबी है, इसके अलावा इनमें से कोई भी नदी नहीं है उसमें, तो वो भी क्वेश्चन ऑब्जेक्शन के लायक है। नेक्स्ट में अपन बात करते हैं कि जो एक क्वेश्चन था उसमें कि जो चंबल घाटी परियोजना वो किस में है। अब एक चंबल नदी परियोजना वो तो है एमपी और राजस्थान में। चंबल चूंकि 3 राज्यों में बहती है, एमपी, राजस्थान और यूपी, तो चंबल घाटी परियोजना ज़रूरी नहीं है कि सिंचाई इरिगेशन से ही संबंधित हो, घाटी परियोजना किसी रोड प्रोजेक्ट से भी संबंधित हो सकती है, तो इसमें ये वाला आंसर आ सकता है। तो ये भी ऑब्जेक्शन के लायक क्वेश्चन है कि क्वेश्चन से क्लियर नहीं हुआ। इसके बाद तामक जो क्वेश्चन था, जो कढ़ाई के आकार का दमामा होता है, देखो ये कढ़ाई के आकार का लोहे का बड़ा नगाड़ा होता है जो कि भैंस की खाल से मढ़ा जाता है और बड़े भारी बर्तन से बजाया जाता है। ये मुख्य युद्ध के स्थान पर बजाया जाता है। अब उसमें ऑप्शन था मेरवाड़ा, मेवाड़, वागड़ और मेवात। मेवात जो इलाका है वो अलवर का हरियाणा से टच वाला भाग जिसको नूह बोलते हैं वो मेवात है। तो वहाँ पे तो ये तामक जो बताया था कि वहाँ यूज होता है, लेकिन मुझे नहीं लगा कि वहाँ यूज होता है, तो या तो इसमें मेवाड़ आएगा या फिर मेरवाड़ा। तो दोस्तों बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना।